सुनि मुनि बचन प्रेम रस साने, सकुचि राम मन महु मुसुकाने। बाल्मीकि हंसी कहि बहुरी, बानी मधुर अमीय रस बोरी। अर्थात मुनि के प्रेम रस से सने हुए वचन सुनकर श्री रामचंद्र जी रहस्य खुल जाने के डर से सकुचाकर मन में मुस्कुराए। वाल्मीकि जी हंसकर फिर अमृत रस में डुबोई हुई मीठी वाणी बोले, सुनहु राम अब कहूँ निकेता, जहाँ बसहु सिय लखन समेता। जिन्हें के श्रवण समुद्र समाना, कथा तुम्हारी सुभग सरिनाना। अर्थात, हे राम जी सुनिए, अब मैं वे स्थान बताता हूँ जहाँ आप सीता जी और लक्ष्मण जी समेत निवास करिए, जिनके कान समुद्र की भांति आपकी सुंदर कथा रूपी अनेकों सुंदर नदियों से भरहि निरंतर होहि न पूरे। तिन्ह के ही तुम कहूँ गृह रूरे, लोचन चातक जिन्ह करि राखे। रहहि दरस जल धरे अभिलाषी। अर्थात निरंतर भरते रहते हैं परंतु कभी पूरे तृप्त नहीं होते। उनके हृदय आपके लिए सुंदर घर हैं और जिन्होंने अपने नेत्रों को चातक बना रखा है, जो आपके दर्शन रूपी मेघ के लिए सदा लालायित रहते हैं। निदरंग सरित सिंधु सर भारी, रूप बिंदु जल होहि सुखारी। तिन्ह की हृदय सदन सुखदायक, बसहु बंधु सिय सह रघुनायक। अर्थात तथा जो भारी भारी नदियों, समुद्रों और झीलों का निरादर करते हैं और आपके सौंदर्य रूपी मेघ के एक बूंद जल से सुखी हो जाते हैं, यानी आपके दिव्य सच्चिदानंदमय स्वरूप के किसी एक अंग की जरा सी भी झांकी के सामने स्थूल, सूक्ष्म और कारण तीनों जगत के अर्थात पृथ्वी, स्वर्ग और ब्रह्मलोक तक के सौंदर्य का तिरस्कार करते हैं। हे रघुनाथ जी, उन लोगों के हृदय रूपी सुखदायी भवनों में आप भाई लक्ष्मण जी और सीता जी सहित निवास कीजिए। जसु तुम्हारे मानस बिमल, हंसिनी जीहा जासु। मुकुता हल गुण गन चुनई, राम बसहु हिय तासु। राम बसहु हिय तासु। अर्थात आपके यश रूपी निर्मल मान सरोवर में जिसकी जीभ हंसनी बनी हुई आपके गुण समूह रूपी मोतियों को चुगती रहती है, हे राम जी आप उसके हृदय में बसिए। बोलो सियावर रामचंद्र जी की जय।